हेलो गाइस, आज हम डीसी मशीन के बारे में बात करने वाले हैं और भाई से पूछने वाले हैं डीसी मशीन का चैनल 1 चैनल 2 कैसे सेट किया जाता है और डीसी मशीन कितने वोल्ट का होता है कितने एम्पीयर का होता है। हमारा जो डीसी मशीन है वो 30 वोल्ट और 5 एम्पीयर का होता है। यहाँ पे देख सकते हैं